हेलो फ्रेंड्स, किचन टिप्स विद पूनम में आपका स्वागत है। आज हम बनाना सिखाएंगे सर्दियों में कड़क अदरक वाली चाय कैसे बनाते हैं। तो देखिए, मेरी मम्मी बनाती हैं इसे और बहुत ही दीवानी हूँ मैं तो उनकी चाय की। ये देखिए, मैंने 1 कप चाय बनाने के लिए 1 कप ही पानी डाला है इसमें। अभी इसमें चाय पत्ती डाल के और गैस को मीडियम फ्लेम पे करके मैं थोड़ी देर छोड़ देती हूँ। जब तक चाय में उबाल आएगा तब तक मैं ये अदरक को कद्दूकस कर लेती हूँ। देखिए, इसको मैं बारीक वाला है ये मेरा कद्दूकस, उसमें से कद्दूकस करती हूँ। इससे इसका ना टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। अब ये देखिए, अदरक मैं थोड़ी ज़्यादा ही यूज़ करती हूँ। अब इसको एक बार घुमा देंगे। अब हम इसमें डालते हैं 1 चुटकी इलायची पाउडर। अगर आपके पास साबुत इलायची है तो आप 1 इलायची तोड़कर डाल सकते हैं, लेकिन मैंने ये पीस कर रखी है। मैं इसका 1 चुटकी पाउडर डाल देती हूँ। अब ये उबाल आ रहा है इसमें। जितनी देर तक हमारा उबाल आएगा अच्छे से, उतनी ही अच्छी चाय बनेगी। अभी ये देखिए, 2 तुलसी के पत्ते मैंने धोकर डाल दिए हैं इसमें। तुलसी के पत्ते तोड़ कर रख लेती हूँ मैं, और चाय बनाती हूँ तब डाल देती हूँ। अभी ये अच्छे से उबाल आने के बाद मैंने इसमें 1 कप ही दूध ऐड कर दिया है और इसको उबलने के लिए छोड़ देते हैं। बीच बीच में हम 1-2 बार ऐसे डंडी से पकड़कर पतीले को घुमा देंगे। ये देखिए, इसमें हल्का हल्का सा तो उबाल आने लगा है। हमारी चाय में उबाल आ गया है और ये चाय बिल्कुल रेडी हो गई है। इसका कलर भी देखिए कितना अच्छा आया है। हम जितना उबाल देते हैं ना इसमें, चाय का कलर उतना ही अच्छा दिखाई देता है और पीने में भी बड़ी टेस्टी लगती है। अब ये चाय बन के रेडी है। मैं इसको उतार कर छान लेती हूँ। फ्रेंड्स, आप सोच रहे होंगे कि मैंने चीनी तो डाली ही नहीं। हाँ, मैं चीनी अब बाद में डालने वाली हूँ। मैंने अभी तक चीनी नहीं डाली है। तो देखिए, अभी इसमें डाल देती हूँ मैं आधा चम्मच चीनी। ये देखिए, बिल्कुल थोड़ी सी चीनी मैंने इसमें ऐड की है और इसको चम्मच की सहायता से घोल देते हैं। फ्रेंड्स, ये चाय इतनी टेस्टी बनेगी ना कि आप दीवाने हो जाओगे मेरी तरह इसी के। आगे से आप ऐसे ही चाय बना के पियोगे। तो एक बार इसे बनाकर ज़रूर पिएं। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करें। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मैं हर रोज़ ऐसी ही किचन की किसी न किसी नई रेसिपी के साथ इसी चैनल पर हाजिर होती हूँ। तो आप हमारे चैनल पर बने रहिए। और आपको ये चाय बनाकर कैसा महसूस हुआ, इसको कैसा लगा ऐसी चाय बनाकर पीने से आपको, तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग। बने रहिए किचन टिप्स पूनम के साथ।